Hi guys, so today we are going to discuss paper 1 which was held on 25 June 2019. So here we are going to analyze this paper. The answer key is still not available. So if any one of you have the answer key, it would be better if you would send the answer key across and we could analyze it in a better way. So to follow our channel, to like, share this video. And you could also ask your queries on our Telegram group for further assistance. So now we'll start with this paper. Question number one, in research reliability, is that quality of a measurement procedure which provides? So the answer here is repeatability and accuracy. Why? Because if imagine what is reliability? Reliability is basically a thing which you could rely upon. That is, for example, if a clock is forged 2 hours ahead of the actual time. So if you look at the time again and again, so you should see the time 2 hours ahead of the actual time every time you see the clock, even though it is forged 2 hours ahead. So repeat on a repeatable measurement, on a repeatable scale, the time shows 2 hours ahead, which will be accurate and which will be repeatable, that is, which will be reliable. So the answer here is repeatability and accuracy. Why not punctuality and accuracy? Because the time is not punctual. Speed and reliability, speed has nothing to do with the reliability. So the answer here is option number one, which is repeatability and accuracy. Now, question number two, for optimizing self-learning, which of the following motivational principles will be most helpful? So the first option, using reward and punishment, will not be there, because punishing ourselves for not doing anything, for not self-learning things, is not an option. Then we have creating scope for fulfilling relatedness need. So we have studied the ERG theory or the Maslow's theory. So what we do there is, from the basic need, we go on to the relatedness need, so that we could relate ourselves to the social environment around us. So when we see ki fulfilling relatedness need ko hum ek concept maan ke chalte hai, ek goal maan ke chalte hai, so hum self-learning sahi se kar sakte hai usme. Next is satisfying need for competence. Now the word competence is associated with growth, which is the in ERG theory, which is the last aspect. So relatedness need is basically your answer, which is creating scope for fulfilling relatedness need, option number two. Then we have question number three, brainstorming as a method can be used for. Now brainstorming kya hota hai? Usme koi bhi ek topic diya jata hai logo ko, and wo kisi bhi way of direction mein us topic ke baare mein soch sakte hai, new ideas layenge wo log, aur usse out of the box thinking kehte hai. क्रिटिकल थिंकिंग नहीं बोलते, बिकॉज आप उसमें दिमाग लगा के नहीं सोचते हैं कि यही आंसर, यही आइडिया होना चाहिए एक टॉपिक के लिए. उसमें आप वाइल्डेस्ट और वाइल्ड आइडियाज ला सकते हैं कहीं से भी, किसी भी डायरेक्शन में. दैट इज आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग. देन द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर वन, आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग. देन वी हैव क्वेश्चन नंबर फोर, विच ऑफ द फॉलोइंग रिसर्च टाइप हैज अ पोटेंशियल फॉर एनहांसिंग द टीचिंग कॉम्पिटेंसीज. Teaching competencies. So here fundamental research क्या होता है? Existing pool of knowledge में जब आप कुछ knowledge लाते हैं, वो अभी practical implication उसका तुरंत नहीं होता है, पर उसके बाद में utilization होती है, जैसे कि applied research में उसकी utilization हो सकती है. Applied research क्या होता है? Applied research होता है कि एक specific problem के बारे में आप लोग सोचते हैं, आप एक स्पेसिफिक प्रॉब्लम को फिर आप जनरलाइज करके उसका एक जनरल सोल्यूशन बना देते हैं, जनरल कंक्लूजन बना देते हैं. एक्शन रिसर्च क्या है? एक्शन रिसर्च में होता है, ये एजुकेशनल एनवायरनमेंट में ज़्यादातर यूज़ होता है, जब एक टीचर को लगता है कि उसके जो पढ़ाने का तरीका है वो उसको इम्प्रूव कर सकता है, ही कुड इम्प्रूव ऑन हिज नॉलेज, ही कुड इम्प्रूव ऑन हिज स्किल्स ऑफ टीचिंग. सो बेसिकली फॉर इम्प्रूवमेंट फॉर टीचिंग कॉम्पिटेंसीज, टू इन्हांस, टू इम्प्रूव टीचिंग कॉम्पिटेंसीज, action research is used. So the correct answer here is option number 4. Then we have question 5, in experimental research based studies, the observation derived from which of the following variables are considered for the statistical analysis. So is question mein thoda doubt hai between dependent variable and control variable, but according to me, according to my analysis,
डिपेंडेंट वेरिएबल शुड बी दी आंसर, बिकॉज हम जो भी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च हो या जो मर्जी रिसर्च हो, हम डिपेंडेंट वेरिएबल के ऊपर हर एक चीज देखते हैं, हम डिपेंडेंट वेरिएबल को ऑब्जर्वेशन देखते हैं और फिर उस ऑब्जर्वेशन से हम लोग उसकी स्टैटिस्टिकल एनालिसिस तक जाते हैं. कंट्रोल वेरिएबल क्या होता है? एक्सपेरिमेंटल रिसर्च जो होती है बेसिकली, उसमें एक्सपेरिमेंटल ग्रुप होता है और एक कंट्रोल ग्रुप होता है. फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि एक्सपेरिमेंटल ग्रुप में क्या होता है कि अगर सपोज एक कंपनी ने बोला कि सम टाइमिंग्स ऑफ वर्किंग आवर्स हैज बीन चेंज फॉर सम इम्प्लॉइज, वेयर एज फॉर द अनदर ग्रुप द वर्किंग आवर्स हैवन्ट बीन चेंज्ड. सो अब हमें यहाँ पे अगर ये देखना है कि उस वर्किंग आवर्स का इम्पैक्ट क्या है प्रोडक्टिविटी पे, सो प्रोडक्टिविटी विल बी योर डिपेंडेंट वेरिएबल. तो ये एक कंट्रोल ग्रुप है जहाँ पे वर्किंग आवर्स चेंज नहीं हुए हैं, और एक्सपेरिमेंटल ग्रुप है जहाँ पे वर्किंग आवर्स चेंज हो गए हैं. तो हम उन दोनों ग्रुप्स का देखते हैं, एक्सपेरिमेंटल ग्रुप एंड दी कंट्रोल ग्रुप जहाँ पे कुछ चेंज नहीं हुआ है. बट हम देख किस चीज वेरिएबल कर रहे हैं, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस किस पे कर रहे हैं, हम प्रोडक्टिविटी पे, और प्रोडक्टिविटी क्या है आपका डिपेंडेंट वेरिएबल. सो द आंसर अकॉर्डिंग टू माई एनालिसिस शुड बी डिपेंडेंट वेरिएबल. देन वी हैव क्वेश्चन नंबर 6. द फिश बोल ड्रॉल इज अ मेथड ऑफ ड्रॉइंग अ, सो इसका क्लियर कट आंसर हमें पता है, रैंडम सैंपल है, क्योंकि हर एक यूनिट का, हर एक चीज का इक्वल चांस ऑफ बीइंग सिलेक्टेड है, इक्वल प्रोबेबिलिटी ऑफ बीइंग सिलेक्टेड है हर एक चीज का, हर एक सैंपल का. सो दैट इज रैंडम सैंपल, देयर इज नो क्लस्टरिंग, देयर इज नो नॉन रैंडम सैंपल, देयर इज नो स्ट्रक्चर्ड सैंपल. द आंसर इज ऑप्शन नंबर 4, विच इज द रैंडम सैंपल. नाउ वी हैव क्वेश्चन नंबर 7. लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स मीन, सो लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स मीन इंटेंडेड लर्निंग आउटकम्स, दैट इज कि हम ये सोचते हैं कि इस, फॉर एग्जाम्पल, इस कोर्स के बाद, इस पेपर की वीडियो के देखने के बाद लर्निंग ऑब्जेक्टिव क्या मैं रखती हूँ कि आप लोगों को ये पेपर की एनालिसिस समझ आएगी. सो दैट इज द इंटेंडेड, आई इंटेंड कि आप लोगों को ये लर्निंग चीज समझ आएगी, आउटकम क्या है उस चीज का. सो दैट इज इंटेंडेड लर्निंग आउटकम्स, ऑप्शन नंबर 4. फिर क्वेश्चन नंबर 8 है, अ वर्कशॉप इज मेंट फॉर, अब वर्कशॉप इज मेंट फॉर, यहाँ पे हमसे उसका पर्पस पूछा हुआ है, उसका मतलब नहीं पूछा. अगर मतलब पूछा होता तो हम लोग बोल सकते थे डिस्कसिंग ओवर वंस ओन वर्क और लर्निंग विद इंटरैक्शन. बट यहाँ पे जब पर्पस का मतलब पूछा गया है तो उसका आंसर है हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस. हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस का मतलब क्या होता है कि आप एक चीज को करके आप उस चीज को सीखते हो, लर्निंग बाय मेकिंग थिंग्स डन बाय योरसेल्फ रादर देन रीडिंग और अंडरस्टैंडिंग देम, reading or seeing them. So basically hands-on experience should be the correct answer. That is option number 1. Question number 9, a questionnaire that offers no scope for any respondent's own view is called, answer is close-ended. That is option number 1. Close-ended ka matlab kya hota hai ki ek question hai, ab usme respondent se pucha gaya hai ki for example, do you have breakfast in morning? सो द आंसर शुड बी येस और नो. यहाँ पे कोई स्कोप नहीं दिया रिस्पॉन्डेंट को अपना खुद का व्यू एक्सप्रेस करने के लिए. द नेक्स्ट वन इज शेड्यूल. शेड्यूल क्यों नहीं हो सकता है? क्योंकि शेड्यूल इज डिफरेंट फ्रॉम क्वेश्चनेयर. व्हाट इज शेड्यूल? क्वेश्चनेयर में हम लोग रिस्पॉन्डेंट्स ही अपना आंसर्स मार्क करते हैं, दे राइट देयर आंसर्स, दे एक्सप्रेस देयर व्यूज इन द क्वेश्चनेयर. वेयर एज इन शेड्यूल, एन्यूमरेटर ऑन बिहाफ ऑफ द रिस्पॉन्डेंट डज दिस वर्क. ओपन एंडेड क्वेश्चन में तो क्लियर कट व्यूज आ जाएंगे. एंड अनस्ट्रक्चर्ड बेसिकली क्या होता है? व्हेन द सीक्वेंसिंग ऑफ द क्वेश्चंस इज नॉट प्रॉपर, सो वो अनस्ट्रक्चर्ड क्वेश्चनेयर होता है. सो द करेक्ट आंसर इज क्लोज एंडेड क्वेश्चनेयर. देन वी हैव क्वेश्चन नंबर 10, विच इज अ पायलट स्टडी इज ऑल्सो कॉल्ड. पायलट स्टडी क्या होता है कि एक बड़ा प्रोजेक्ट है. अब यू वॉन्ट invest in such a big project initially, so what you do is you take a mini sample of that thing, mini sample of the population, you test your project skills over that mini sample, and usse aapko fir pata lagta hai ki wo test jo hai aapne lagaya hai chote sample pe wo kya feasible hai, usko kya hum bade project ke liye investment kar sakte hai itni. So pilot study is also called a feasibility study. देन आर सी, सो सबसे मेन बात जो आर सी में होती है उसमें होता है सबसे पहले आप क्वेश्चंस पढ़िए. क्वेश्चंस पढ़ने के बाद आप आर सी पे अगर पढ़ेंगे तो आप उन क्वेश्चंस जो आपके दिमाग में बैठे हैं आर सी के, उस आंसर्स को थोड़ा मार्क करके रखेंगे तो आपका आर सी थोड़ा जल्दी टाइम में होगा. सो फर्स्ट 11th क्वेश्चन इज मोर एंड मोर ऑर्गेनाइजेशंस
are encouraging their line managers to handle. So, iska answer hame likha hai, organizations are encouraging the line managers to handle human resource responsibilities. So, the answer here is second, which is the responsibilities of human resource. Question number 12. Significant improvement was seen in the personnel management policy of business organizations after. So, yahan pe likha hai ki organize, but it was only after India became an independent country in 1947. So, the correct answer here is 1947, which is option number 4. Now, we have question number 13, which is personnel offices in many organizations witnessed an increase because of. So, yahan pe iska answer yahan likha hai, the next phase of development saw the rise of trade unions and manager unions. This further boosted the growth of personnel offices in most organizations. So, the rise of unions, option number 3 is the correct answer here. Now, question number 14, the competitive advantage of human resource has not been. So, first line mein iska answer hame milega, Indian organizations have traditionally not considered their human resources as a means of distinctive competitive advantage. So, the competitive advantage of human resource has not been understood in the past, which is option number 1. Now, question number 15, the hierarchy system in ancient India was based on the job you did. Aur iska answer hame milega, ancient India was known for its occupation-based hierarchy. The ancient Indian text, the Arthashastra, refers to the job description of a supervisor and performance-linked pay for the artisan. So, isse hame pata lagta hai ki the job you did, the, based on your job description, hierarchy system was there in ancient India. Now, question number 16, gatekeeping by media to ensure what audience consume is indicative of what? So, what is gatekeeping? Gatekeeping hota hai ki aap ek information ko sieve karke, filter out karke, aap audience ko pass karte hai, jisse ki audience ko thodi achhi, trustworthy aur fruitful information mile. Now, yahan pe poocha hai, audience's consume is indicative of, according to my analysis, according to my understanding, option number 4, which is media's role in creating culture, is the correct answer. Ye answer ho sakta tha agar wo log poochte humse, what is audience gatekeeping? Audience gatekeeping kya hota hai? Audience gatekeeping ka matlab hai ki hum online cheezo ko pass karte hai, the audiences see through that thing and then they comment, they share the thing. So that is the audience's voice in the media programming. But yahan pe question jo pucha hai wo hai gatekeeping by media to ensure what audiences consume is indicative of ki media's role in creating culture. Now, question number 17, when subject and predicate of both the premises is same but they differ in quality as well as quantity. So, pehle main bata do, difference in quality ka matlab kya hota hai? Positive to negative या negative to positive में जब कोई चीज़ एक जाती है. So what is positive to negative और negative to positive? Positive to negative होता है all A और B. उसको negative में हम करेंगे तो no A, not A, nor B. ये हो जाएगा. अब quantity में होता है all to some या some to all. Now in contradictory, the correct answer according to me is option number 3, which is contradictory, because contradictory में आप दोनों क्वालिटी और क्वांटिटी को चेंज कर देते हैं प्रोपोजिशन में. इसका एग्जांपल हो सकता है कि नो इंग्लिश आर अल्कोहलिक टू सम इंग्लिश आर अल्कोहलिक, ये कॉन्ट्राडिक्टरी हो गया. कॉन्ट्ररी में सिर्फ क्वालिटी चेंज होती है, जैसे कि ऑल डॉग्स आर एनिमल्स एंड नो डॉग्स आर एनिमल्स. सब ऑल्टन में भी सिर्फ क्वालिटी चेंज होती है, जैसे कि ऑल कोरल्स आर एनिमल्स एंड ऑल कोरल्स और बेसिकली सम कोरल्स आर नॉट एनिमल्स. तो ये सिर्फ क्वालिटी चेंज बताता है. कॉन्ट्राडिक्टरी इज द करेक्ट आंसर विच शोज डिफरेंस इन क्वालिटी एज वेल एज द क्वान्टिटी. Now we have question number 18. Now, इधर हमें बोला है E5 है, hotel 12 है, and how will you code BAM? So basically, E5 का मतलब है कि place value of the alphabet. अगर हम देखें तो E की value E5th place पे आता है, so E5 है. ऐसी अगर हम hotel का देखेंगे हर एक चीज, तो hotel का total हमारा बनता है 60, because H is 8, O is 15, T is 20. E is 5 and L is 12. So, hotel ka total, agar hum in sabko total karenge, that will be 60. So, 60 and the number of alphabets here is 5. So, 60 divided by 5 is equals to 12. Aisi BAM ko jab hum total karenge, to BAM ka total banta hai 28. Number of alphabets here is 4 divided by 4. So, the correct answer should be option number 4, which is 7.
Now question number 19. We listen attentively to and favorably interpret messages which boost our self-image and reject our misinterpreted messages which threaten that image. So the correct option, correct answer here is communication selectivity, because hum log sieve karke information ko apne andar le rahe hain, hum information ko sieve karke sun rahe hain. The information which suits our interest, we are listening to that information, whereas we are ignoring the information which does not suit our interest. So communication selectivity is the correct answer here. Now we have question number 20. Assertion given is the arts have grown out of fundamental desire and need to communicate. Reason given is language is inseparable from culture, which is very source of sustenance and fundamental to communication. So the correct answer according to me is option number 1, which is both A and R are true, and R is the correct explanation of A. Because of the language, arts have grown out of the fundamental desire, because now language has become the means of sustenance and fundamental to communication. Now, question number 21, at what percentage above the cost price must an article be marked so as to gain 8% after allowing a customer a discount of 10%? तो इस क्वेश्चन में सबसे पहली बात आपको पता होनी चाहिए कि जो प्रॉफिट है 8% का प्रॉफिट आप हमेशा कॉस्ट प्राइस में निकालते हैं. आप कस्टमर को डिस्काउंट दे रहे हैं 10% पे, तो कस्टमर को डिस्काउंट आप हमेशा सेलिंग प्राइस पे देते हैं. तो अगर हम लोग देखें, अब हमें बताना है कि कितना कॉस्ट प्राइस से ज़्यादा पे, कितने मार्कअप पे आप एक्स्ट्रा परसेंटेज पे कॉस्ट प्राइस से उस आर्टिकल को बेचोगे. तो अगर आप कॉस्ट प्राइस को अज्यूम करो 100, सेलिंग प्राइस माइनस कॉस्ट प्राइस इज इक्वल्स टू प्रॉफिट, वी नो दैट थिंग. सो प्रॉफिट बेसिकली हो जाएगा 8% ऑफ 800, दैट विल बी 8. सेलिंग प्राइस कितना होगा, x शैल बी द सेलिंग प्राइस माइनस 0.10x बिकॉज ऑफ द कस्टमर डिस्काउंट. सेलिंग प्राइस माइनस दिस cost price is equals to 8. Solving for x, we get x is equals to 120. So if we'll find out the percentage, तो कॉस्ट प्राइस से 100 से 120 20% का इंक्रीज है. सो द करेक्ट ऑप्शन विल बी ऑप्शन नंबर 2, 20%. नाउ वी हैव क्वेश्चन नंबर 22. विच ऑफ द फॉलोइंग इज कैरेक्टरिस्टिक ऑफ इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन. सो इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन होती है कि आपस में आप बातें करते हैं, यू इंटरैक्ट अमंग योरसेल्व्स. सो दैट इज बेसिकली इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन. अब फोकस एंड अनफोकस, इफ यू आर टॉकिंग टू समवन ऑल, सो दैट विल बी योर फोकस कम्युनिकेशन. सो दिस विल नॉट बी योर आंसर. इट इज नॉट पार्टिसिपेशन फ्रेंडली, नॉट करेक्ट. इट इज मेटाफोरिकल, विच इज नॉट करेक्ट. सो द ऑप्शन रिमेनिंग हेयर इज इट इज फिलोसफिकल. सो ऑप्शन नंबर 3 इज द करेक्ट आंसर. नाउ वी हैव क्वेश्चन नंबर 23. Rohan gave 3/5 of the amount he had to Sahil. Rohan now has 2000 rupees. So how much did he give to Sahil? So iska correct answer aapka 3000 rupees hoga. Ab 3000 rupees kis basis pe hoga, kaise hoga, wo hum dekhte hain. Total aap amount dekhiye, Rohan ke paas x hai. To usne x mein se 3/5, 3x by 5 usne Sahil ko de diya. To x minus 3x upon 5 is equals to 2000. So when you will solve for x, you will get 5000 rupees. ये तो उसका total amount हुआ. अब उसके पास बचा हुआ amount कितना है after he gave it to Sahil. So how much did he give to Sahil basically? उसके पास amount अपना है 2000 rupees. तो उसने Sahil को कितना दिया? 5000 minus 2000, which will be your 3000. Now question number 24. Given below are two premises with four conclusions, draw from them. So which of the following conclusions could be validly drawn from the premises? Some rings are bells. तो हम बनाते हैं, ये ring है, ये bell है. उन्होंने बोला some rings are bells. So obviously कुछ intersection हो रहा होगा, कुछ rings bells भी हैं. No ring is ornament. हो सकता है कि bells ornament हो, तो हम ornament को ऐसे बनाते हैं. So all bells are ornaments, which is not correct. Some ornaments are not bells. कुछ ornaments ऐसे हैं जो कि bells नहीं है. ये अभी तक ठीक लग रहा है हमको. No ring is bell. ये तो गलत है, क्योंकि इन्होंने हमें बोल रखा है some rings are bells. हम intersection देख सकते हैं, तो ये भी गलत है. All bells are not ornaments. सारी bells ornaments नहीं हो सकती है, ये भी गलत है. इसका reason ये है क्योंकि कुछ bells rings भी है, यहाँ हमें पता लग रहा है, पर हमें ये भी पता है कि कोई भी ring ornaments नहीं है. तो अगर हम देखेंगे
तो इसका ये इंटरप्रिटेशन गलत है. ऑल बेल्स आर नॉट ऑर्नामेंट्स, ये इंटरप्रिटेशन गलत है, कंक्लूजन गलत है. सो द करेक्ट आंसर वुड बी ऑप्शन नंबर 2. Now we have question 25. Sami walks a certain distance and rides back taking a total time of 40 minutes. Now he could walk both ways in 60 minutes. How long would it take for him to ride both ways? So the correct answer here is 20 minutes. कैसे है working? अब हम लोग देखते हैं. वो एक तरफ walk कर रहा है, दूसरी तरफ ride back कर रहा है. 40 minutes लगते हैं उसको. मतलब यहाँ पे वो walk कर रहा है, यहाँ पे वो ride कर रहा है, उसको 40 minutes लग रही है. अगर वो दोनों तरफ वॉक करके जाएगा तो उसको 60 मिनट्स लगेंगे. तो बेसिकली हम देख सकते हैं कि वन साइड वॉक उसको 30 मिनट्स लग रहा है. दिस इज वन साइड वॉक, उसको 30 मिनट्स लग रहा है. तो अगर हम देखेंगे वन साइड वॉक 30 मिनट्स है, तो वन साइड राइड उसका 40 माइनस 30 मिनट्स, दैट विल बी 10 मिनट्स. उन्होंने बोला हाउ लॉन्ग वुड इट टेक फॉर हिम टू राइड बोथ वेज, तो दोनों तरफ अगर वो राइड करेगा सो दैट विल बी 10 एंड 10, दैट इज 20 मिनट्स. सो योर आंसर इज ऑप्शन नंबर 2 व्हिच इज 20 मिनट्स. नाउ वी हैव क्वेश्चन 26 दैट ऑल बर्ड्स आर काउस इज इक्विवेलेंट टू व्हिच ऑफ द फॉलोइंग प्रोपोजिशंस. सो इसमें सम काउज आर बर्ड्स, हमें पता है सारे बर्ड्स जो है वो काउज है, तो सम काउज आर बर्ड्स विच इज ट्रू. Some cows are not non-birds, which is also true. Some birds are cows, which is true. And many birds are cows, which is also true. So, correct answer will be option number 3, A, B, C, D. Now, question number 27. 40% of the employees in a factory are workers. अगर एक factory में 100 people are working, 40% उसमें workers हैं. 0.6 remaining percent जो है आपका, वो employees है, executives हैं. तो एनुअल इनकम यहाँ की 39,000 की होती है और 60% वाले लोगों की 42,000 की होती है. तो अगर आप लोग देखेंगे 39,000 को अगर हम 40 से 40% ऑफ 100, 40 वर्कर्स हो गए यहाँ पे, 60% ऑफ 100 यहाँ पे 60 वर्कर्स हो गए. 40 इंटू 39,000 प्लस 42,000 इंटू 60 डिवाइडेड बाई योर टोटल अमाउंट ऑफ वर्कर्स, टोटल नंबर ऑफ वर्कर्स, दैट इज 100. सो योर करेक्ट ऑप्शन विल बी 4800, बिकॉज यहाँ पे हमें एवरेज एनुअल इनकम निकालनी थी ऑफ ऑल द एम्प्लॉइज इन द फैक्ट्री टुगेदर. नाउ वी हैव क्वेश्चन नंबर 28. अ टीचर व्हाइल ऑफरिंग फीडबैक इन अ क्लासरूम ट्रांजैक्शन अटर्स नो यू आर इनकरेक्ट, दिस विल बी कॉल्ड विच टाइप ऑफ फीडबैक. तो पॉजिटिव फीडबैक होता है कि आप ये अच्छा काम कर रहे हो, आपने सही किया, ये पॉजिटिव फीडबैक है. नेगेटिव फीडबैक है डोंट डू दैट. नाउ डोंट डू दैट का मतलब है कि आप बिना किसी एक्सप्लेनेशन के एक बच्चे को बोल रहे हैं डोंट डू दैट, दैट इज योर नेगेटिव फीडबैक. कन्फर्मेटरी है कि आप कुछ चीज़ को कन्फर्म कर रहे हैं, स्टूडेंट कुछ बोल रहे हैं, यू आर कन्फर्मिंग दैट थिंग, सो दैट इज योर करेक्ट योर कन्फर्मेटरी फीडबैक. करेक्टिव फीडबैक क्या होता है, आप उस बच्चे को सही कर रहे हो, उसने कुछ बोला है, इफ अ स्टूडेंट इज गिविंग अ आंसर एंड यू आर करेक्टिंग दैट स्टूडेंट दैट नो यू आर इनकरेक्ट, सो दैट अकॉर्डिंग टू माई एनालिसिस इन क्वेश्चन नंबर 28 द करेक्ट ऑप्शन शैल बी ऑप्शन नंबर 4, करेक्टिव. नाउ क्वेश्चन नंबर 29, मेथड ऑफ टीचिंग इन द क्लासरूम कैन बी कंपेयर टू आर्किटेक्चरल प्लान ऑफ अ बिल्डिंग. सो यहाँ पे आप एक मेथड ऑफ टीचिंग क्लासरूम को कंपेयर कर रहे हैं आर्किटेक्चरल प्लान से. तो जब आप दो चीज़ों को कंपेयर करते हैं एक सिमिलर लेवल पे, तो उसको हम एनालॉजिकल बोलते हैं. एनालॉजिकल रिसर्च है ये बेसिकली, नॉट रिसर्च एग्जैक्टली, एनालॉजिकल रीजनिंग है ये. नाउ क्वेश्चन नंबर 30, इफ प्रोपोजिशन स्टूडेंट्स आर सीरियस इज टेकन टू बी फॉल्स, फॉल्स है ये, देन विच ऑफ द फॉलोइंग प्रोपोजिशंस कैन बी ट्रू. सो ऑल स्टूडेंट्स आर सीरियस, हमें पता है कि स्टूडेंट सीरियस नहीं है, इन्होंने ये बोला है हमें अज्यूम करने को स्टूडेंट्स आर सीरियस, अज्यूम दैट इट टू बी फॉल्स. सो स्टूडेंट्स आर नॉट सीरियस, दिस इज योर अजम्पशन यू हैव टू मेक इन योर हेड. सो ऑल स्टूडेंट्स आर सीरियस विच इज नॉट ट्रू, ऑल स्टूडेंट्स आर नॉट सीरियस विच इज ऑल्सो नॉट, एक सेकेंड, ऑल स्टूडेंट्स आर नॉट सीरियस, देन वी हैव सम स्टूडेंट्स आर नॉट सीरियस एंड सम वंस आर नॉट, सम सीरियस वंस आर नॉट स्टूडेंट्स. तो हमने यहाँ पे बोला है ऑल स्टूडेंट्स आर सीरियस, ऑल स्टूडेंट्स आर नॉट सीरियस, बिकॉज हमें पता है कि स्टूडेंट्स जो है वो सीरियस नहीं है. यहाँ पे सम ऑल मैनी की बात नहीं की गई है, तो हमारे दिमाग में यही जाता है इम्प्लीकेशन कि ऑल स्टूडेंट्स आर नॉट सीरियस. सो दिस वन इज करेक्ट.
Some students are not serious. कुछ students हैं जो serious नहीं है, but यहाँ पे इन्होंने हमें बोला है कि students are serious जो है आप इसको मत consider करिए, students serious नहीं है. तो कुछ students serious होने की बात आती ही नहीं है. Then we have some serious ones are not students. हो सकता है कुछ लोग serious हैं, but वो students नहीं है. So B and D follows from this statement, which students are serious. So the option number 2 should be the correct answer according to my analysis. Then we have DI. So in DI, यहाँ पे हमें बोला है profit earned by company ABC and profit earned by company XYZ. अलग अलग years में इन्होंने हमें profit percentages बता दी है दोनों companies की. Now question number 31 कहता है, if each of the company ABC and XYZ invested rupees 20 lakh in 2014, so what was the average profit earned by the two companies? तो ABC है, XYZ है. ABC ने अगर ABC 20 lakhs in 2014 अगर हम उसका देखेंगे तो 20 lakhs into 40% will be 8 lakh का profits वो earn कर रहा है 2014 में ABC, और 50% of 20 lakh that is 10 lakh का profit XYZ earn कर रहा है. तो अगर हम इसका average निकालेंगे which will be 18 lakhs divided by 2 that will be 9 lakhs. So your correct option will be option number 3. Now question number 32, if the amount of profit earned by XYZ is in 2012 is 9 lakhs, so what was the total investment done? So in question number 32, 9 lakh ki invest 9 lakh ka profit ho raha hai XYZ ko. 2012 ne usme kiya 60% ka jahan pe profit tha. So 9 lakh divided by 0.60, ye aapko amount investment jo usne kiya tha wo de dega. So the your answer will be 15 lakhs. फिर क्वेश्चन नंबर 33, इफ द इनकम ऑफ कंपनी एबीसी इन 2013 एंड 2015 वर इक्वल, तो यहाँ पे टोटल इनकम की बात की गई है. टोटल इनकम में क्या आता है, अमाउंट इन्वेस्टेड प्लस योर प्रॉफिट. सो अमाउंट इन्वेस्टेड एंड प्रॉफिट को जब आप कंबाइन करते हैं तब वो टोटल इनकम आती है. तो इन्होंने हमें टोटल इनकम बोला है, ध्यान रखिए यहाँ पे अमाउंट इन्वेस्टेड या प्रॉफिट को इक्वल रखने को नहीं बोला, बल्कि दोनों चीज़ों को इक्वल रखने को बोला है. तो एबीसी ने अगर 2013 और 2015 का जो इनकम है वो सेम है और अमाउंट इन्वेस्टेड जो है 2013 में वो 8 लाख रुपीस का है, सो व्हाट वाज द अमाउंट इन्वेस्टेड इन 2015. तो अब हम 2013 की हम इनकम देखते हैं एबीसी की. 8 लाख का अमाउंट इन्वेस्टेड था और 2013 में 50% का प्रॉफिट है, तो 4 लाख का प्रॉफिट हो गया उसमें. सो 8 लाख इंटू 50% 4 लाख का प्रॉफिट, सो टोटल इनकम कितनी हो गई, 8 प्लस 4 विच इज योर 12 लैक्स. अब ये 12 लैक जो है वो इक्वल है एक्स वाई जेड के इनकम, सॉरी ये 12 लैक जो इक्वल है वो है इक्वल 2015 60% को. तो अगर ये इनकम है और अगर हम देखें 12 लैक, अगर हम लोग देखते हैं कि एक्स अमाउंट इन्वेस्टेड है तो एक्स प्लस 0.60x 1.6x इज इक्वल टू 12x 12 lakhs. So your x will be 12 lakhs divided by 1.6. So correct answer will be option number 1, 7,50,000. Solving for x from here. Now question number 34, if the profit earned by company ABC in the year 2015 was 6,60,000, so what was the total income of the company? यहाँ पे हमसे total income की बात करी गई है. तो 2015 ABC में 60% का profit है, तो अगर हम 6,60,000 को 0.60 करते हैं तो हमारे पास 11 लाख आता है. पर इन्होंने हमसे टोटल इनकम पूछा हुआ है, तो टोटल इनकम कितनी होगी, अमाउंट इन्वेस्टेड विच इज 11 लाख एंड 6,60,000 प्रॉफिट, तो इन दोनों को ऐड करके 17,60,000 आंसर should be there, which is option number 3. Now, question 35, if the amounts invested by two companies in 2015 were equal. यहाँ पे दो companies की बात करी गई है, 60% और 50% जिनका profit percentage है 2015 में. अगर ये equal है amount invested, not total income, यहाँ पे amount invested की बात करी गई है. What was the ratio of the total income of the company ABC? तो अगर हम देखें amount invested equal है, अमाउंट इन्वेस्टेड को हम एक्स ले लेते हैं, तो 2015 में एक्स प्लस 0.60x ये हो गया हमारा एबीसी का, एक्स वाई जेड का होगा एक्स प्लस 0.5x.
So 1.6x and 1.5x, इन्होंने हमसे ए बी सी टू दैट ऑफ एक्स वाई जेड का रेशियो पूछा है. सो आंसर विल बी 16:15. हम ये देख सकते हैं यहाँ से. Now, which of the following hardware was used by first generation computers? So that was vacuum tubes. First generation computer आपका 1940 से 1956 तक रहा था. तो ये वैक्यूम ट्यूब्स है इसका करेक्ट आंसर. फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर्स वर एज लार्ज एज अ रूम. बहुत कॉम्प्लेक्स कंप्यूटर्स हुआ करते थे उस टाइम. नाउ क्वेश्चन नंबर 37, अमंग्स द फॉलोइंग विच इज बेटर सूटेड फॉर डंपिंग ऑफ न्यूक्लियर वेस्ट. अब इस क्वेश्चन में थोड़ा डाउट है क्योंकि ओशंस में पहले किया करते थे हम लोग डंप 5 ईयर्स के लिए. उसको नीचे अंडर द बेड हम न्यूक्लियर वेस्ट को रखते थे क्योंकि वो रेडियो एक्टिव है, उसकी रेडिएशन बहुत हार्मफुल होती है. तो 5 ईयर्स तक उसको नीचे रखा करते थे जिससे कि कोई रेडिएशन ऊपर तक ना आ पाए. बट अब हाल ही में इस चीज़ को बैन कर दिया गया है बिकॉज वाटर पोल्यूशन हो जाता है इससे कुछ कुछ जगहों पर. तो सॉल्ट माइंस विच इज कि रॉक्स के अंदर आप लोग उस चीज़ को रखते हैं न्यूक्लियर वेस्ट को. सो सॉल्ट माइन शुड बी द करेक्ट आंसर हियर, बट इसमें थोड़ा बहुत डाउट है. नाउ क्वेश्चन नंबर 38, व्हाट इज मेंट बाय रैम, दैट इज रैंडम एक्सेस मेमोरी. सो ये आपकी परमानेंट स्टोरेज नहीं होती है, ये टेम्प्रेरी स्टोरेज होती है. परमानेंट स्टोरेज आपकी रोम होती है विच इज रीड ओनली मेमोरी. रैम पे आप कैन बी बोथ रेड एंड रिटन टू. सो ऑप्शन 4 इज द करेक्ट आंसर. नाउ क्वेश्चन नंबर 39, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट एक्सप्लेन द ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो. सो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो इज बेसिकली कि कितने बच्चे एक साल में स्कूल में एनरोल होते हैं, एजुकेशन सिस्टम में एनरोल होते हैं. सो योर करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन नंबर 2, टोटल नंबर ऑफ एनरोल स्टूडेंट्स ऑफ अ पर्टिकुलर एज ग्रुप डिवाइडेड बाय द टोटल पॉपुलेशन ऑफ दैट एज ग्रुप. नाउ वी हैव विच डिसिप्लिन हैज द हाइएस्ट परसेंटेज ऑफ एनरोलमेंट इन द हायर एजुकेशन ऑफ इंडिया. सो आर्ट्स इज द करेक्ट आंसर. आर्ट्स में 98.9 लाख स्टूडेंट्स हैव एनरोल देमसेल्व्स. आफ्टर दैट देन कम्स द साइंस एंड देन कम्स द कॉमर्स. सो द हाइएस्ट एनरोलमेंट, हाइएस्ट परसेंटेज ऑफ एनरोलमेंट इज विटनेस इन आर्ट्स. देन क्वेश्चन नंबर 41, अब इस क्वेश्चन से हमें पता लगता है कि आपको जरूरी नहीं है कि आप हर एक ऑप्शन के हर एक क्वेश्चन के आंसर्स को फाइंड आउट करिए. आप एलिमिनेशन मेथड यूज करिए. सो बाय यूजिंग एलिमिनेशन मेथड यू कुड डू द क्वेश्चन क्विकर एंड विद बेटर एक्यूरेसी. सो अगर आप देखिए प्रोफेशनल एकेडमिक टेक्निकल एंड स्किल बेस्ड. सो यू नो दैट स्किल बेस्ड क्या होगा, कारपेंटिंग एंड सीविंग होगा, दैट इज स्किल बेस्ड. सो D2, आप देखिए D में 2 ये है. सो करेक्ट ऑप्शन शुड बी ऑप्शन नंबर 4 विच इज A3, B4, C1 and D2. नाउ वी हैव विच ऑफ द फॉलोइंग इज एन एड्रेस दैट स्पेसिफाइज अ लोकेशन ऑफ अ वेब पेज. तो दैट इज URL, दैट इज यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर. Then we have question number 43, which of the following mobile payment applications developed by National Payment Corporation of India based on UPI. So that is Bheem. ये 30th December 2016 को launch हुआ था. Bheem government of India ने किया था. UPI based है ये और ये Paytm की तरह जैसा हुए तो आप इसको safely use कर सकते हैं Bheem app. Now which of the following is considered a secondary air pollutant. So the option here is answer here is option number 2 which is ozone. Question number 45, विच ऑफ द फॉलोइंग आर द फीचर्स ऑफ पैरिस एग्रीमेंट. सो पैरिस एग्रीमेंट पहले बता दूँ ये क्लाइमेट चेंज के लिए इनिशिएट किया गया है. इसमें इन्वायरमेंट पॉल्यूशन का कोई रोल नहीं है. क्लाइमेट चेंज, क्लाइमेट एक्शंस, कितना टेम्परेचर रहना चाहिए अबव द प्री इंडस्ट्रियलाइज एरियाज, ये सारी बातों, ये सारे अग्रीमेंट्स हुए गए हैं पैरिस एग्रीमेंट में. सो द करेक्ट ऑप्शन योर इज बी एंड सी ओनली. देन क्वेश्चन नंबर 46, कंप्यूटर यूजेस नंबर सिस्टम टू स्टोर डेटा एंड परफॉर्म कैलकुलेशंस. विच नंबर सिस्टम, दैट इज बाइनरी. 0 और 1 को ही यूज किया जाता है कंप्यूटर में विच इज बाइनरी नंबर सिस्टम. देन यू हैव क्वेश्चन नंबर 47, विच ऑफ द फॉलोइंग इंडिकेट द पिलर ऑफ लर्निंग कंटेन्ड इन यूनेस्को रिपोर्ट लर्निंग द ट्रेजर विद इन. तो लर्निंग टू नो है, लर्निंग टू बी है, लर्निंग टू लर्न है, लर्निंग टू लिव टुगेदर है, बट लर्निंग टू अंडरस्टैंड इज नॉट देयर in the UNESCO report. So the correct option is A, B, C and E, which is option number 4. Then, generally, who is a visitor of Central Universities of India? तो बच्चों को कई बार लगता है तो मिनिस्टर होना चाहिए ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट का, ये तो ये होना चाहिए, बट वो गलत है. प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया इज अ विजिटर ऑफ सेंट्रल यूनिवर्सिटीज ऑफ इंडिया. सो द करेक्ट ऑप्शन हियर इज ऑप्शन नंबर 3.
Question 49 kehta hai, India's government target for share of renewable energy in the total installed capacity of electric power in India by the year 2030 is. So correct option here is 40%. Last question is, the long-term effect of cutting down of trees in large areas of rainforest is. So, jahan pe rainforest hai, jahan pe aap trees ko cut karte hai, kafi zyada long-term effect us cheez ka kya hoga? Ki soil erosion kafi zyada ho jayegi. It increases the rate of soil erosion. So, option number 4 is the correct answer. So, with this, I have completed the paper 1 analysis which was held on 25 June 2019. So, if any one of you have the answer key, please share it with us so that we could have a better analysis done. And follow us, like our page, share this video, subscribe our channel, and for further queries, do message us on Telegram group. Thank you.